बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं मोहम्मद इमरान तो सर दे पे यूट्यूब चैनल इमरान होंडा सर्विस गड्डी दी टाइमिंग चेन और रूरल वोटन में पेंदे पे वास तक तो निसे सुना संगेंदा तो सब चलो कोई कोई डिफेक्ट आ गए तो कोई दिशा सुने ने पहला तो टाइमिंग चेन की पुरानी रखी गई है कि इन पुरानी टाइमिंग चेन ते रूल है सबसे पहले मेन चीज़ ये है चैनल मोटरसाइकिल 78 नंबर इन सिलेंडर है जिंदा 78 होंगे 84 नंबर लगती है टाइमिंग चैन जिंदा नंबर होंगे 72 तो 82 नंबर की लगती है। चलो ये भी विवरण साह चढ़ूँ कोई बाज़ौकात गाड़ी खोल के बैठे होंगे उन्होंने को नहीं पता लगता वो 78 वाले 82 नंबर की टाइमिंग चैन गिना वो कहानी न लगसी वो लुंडी थी वैसी। अगर 72 नंबर का सिलेंडर है तो 84 नंबर की टाइमिंग चेन आ गई है वो लंबी थी जिंदे ये ख्याल किया करो इन नंबर का तो हूँ भी अगर नंबर का ना पता लगता पिया उन्हें इन्हों अपनी बराबर रख के इन दुआ को ये बिल्कुल हिको दितरियन वाद घट कोनी तो हूँ पेंदे पे बिस्मिल्लाह करके अल्लाह धोखा न रहे पावन देंदा ये तरीका है पिया गए असी में इन गरारी ते आवे सेल पंप वाली ते इन बिरके सो टाइम इन बाहर निकला सी फिर ठीक है हम लेने गोटा ये गड्ढा रूला ये छोटा जो स्ट्राफ बराबर करने का है ये बराबर ठीक है कौड़ी को टाइट कर देने हैं। टाइट करने के बाद प्लेट लेने हैं स्प्रिंग कोई ना मुश्किल कम नहीं इतना देख लो। तो लेने स्मार्ट बाउंड लेने पे जो लेके की वजह लेके जना करे सिलिकॉन ही बहुत इस्तेमाल करें अगर समाध ना हो तो सिलिकॉन ना हो तो समाध ला सकते बंदा इधर बढ़ दी छट मार गई है प्रेस एड करे तो आप खोल न वजन हूँ वारी आ वही मैगन लावण दी टैग इन 14 नंबर द नट
खैर साढ़े तो देहात का माहौल है पिया खास चीज़ें देखो नहीं तो टाइमिंग जैसे ने इन टी का निशान है पिया इंदी साइड से आना चाहिए इंदा तो इंदा कट बराबर आना है तो उस तो बाद इन्होंने साइड है पे गरारी का कट है पिया लावन चाहिए है इन दुआ को आप बराबर करे सू बिल्कुल बराबर है तीन वे बिल्कुल बराबर है बिल्कुल आमो साम इन पे इस गरारी अरे सुराख बराबर करने ये त्रिए सुराख बराबर होना चाहिए अगा पिछा होए काबलत लागो इस टाइमिंग आउट हो सी इन्हां दी इतना नट 9 नंबर देने पे को टाइट करने पे पाने ना ठीक है हमारी आमदी गोल टिक्की थी थोड़ी जी लेसी समाध बाद ही लेसूँ टाइम इन्होंने इतनी ढिली है अजन क्यों पिंदा ना टेंशन राड लगे ना स्प्रिंग लगे वो लेंदे पे हैं लग चुका है ढूंढ लेने पे नट 14 mm का चुका है तक मजीद टाइम कहने हूँ देखो बिल्कुल इतनी टाइट है जरी भी पलाई कोनी ढिली हो तो बाज़ वक्त पलाई कर वेंदा होंदे आवाज़ करेंदी गड्डी ज़्यादा औसत तो टाइट ही ना होवे जो नुकसान देंदी है अगर ज़्यादा औसत तो ज़्यादा ढिली होवे ता ही नुकसान देंदी है हूँ सारा काम इन बराबर थी हूँ मरने पे केक कराने करी को स्टार्ट साउंड गड्डी बिल्कुल ओके थी गई है तो ये वीडियो थैंक यू पैन मिलते हैं अगली वीडियो अगर सारी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें सो ज़रूर दोस्तों शेयर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।